एक सरसब्ज गांव में एक नन्ही सी चिड़िया रहती थी। वो बहुत प्यारी और सच बोलने वाली थी। एक दिन उसने एक दरख्त पर रखा हुआ अनाज देखा, मगर वो किसी और का था। चिड़िया का दिल चाहा कि दाने खा ले, लेकिन उसने सोचा, जो चीज़ मेरी नहीं वो लेना गलत है। इसी वक्त गांव का एक बच्चा आया और बोला, अगर तुम भूखी हो तो ये दाने ले लो। चिड़िया खुश हो गई और सच बोलने पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। इस दिन से सब लोग इस चिड़िया से मोहब्बत करने लगे।